यहां जो दूसरा पक्ष है, जो हिंदू समाज है, उसमें जो लड़कियों को खुलापन मिल रहा है या परवरिश मिल रही है, जिसका जिक्र अभी भारद्वाज जी ने किया, अब ये बैलेंस कैसे बनेगा? मैं चूंकि आज आप दोनों विद्वान हमारे साथ में हैं, तो मैं दोनों ये सवाल मैं दोनों लोगों से लूंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि इसकी शुरुआत आपसे हो कि ये चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, बेटियां तो सांझी होती हैं। ये जिम्मेदारी उन पेरेंट्स की है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, कि हमारी बेटियों को एक ऐसा बैलेंसिंग या अपने परिवार को, लड़के को और लड़की को ऐसा एक बैलेंस कैरेक्टर बनाएं जिससे समाज का संतुलन भी बना रहे।